रात को घर पर नींद नहीं आती, इसीलिए स्कूल पर चैन की नींद सो लेते हैं। शिक्षा के मंदिर में बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करती ये तस्वीर मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ से सामने आई है। जिले के पटवार गांव में स्कूल पहुंचते ही शराब के नशे में मस्त शिक्षक कुर्सी पर बैठकर खर्राटे ले रहा है और बच्चे एक दूसरे की तरफ देखते हुए खेलते हुए नजर आ रहे हैं। शिक्षक के सोते समय का ग्रामीणों ने वीडियो बना लिया और सोशल मीडिया में अब ये वीडियो वायरल कर दिया। हालांकि वीडियो सामने आने के बाद देखना ये होगा कि विभाग इस लापरवाह शिक्षक पर कब तक कार्रवाई करता है या फिर बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ ऐसे ही चलता रहेगा। मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ से ये वीडियो सामने आया है जो कि अब वायरल होने लगा है, जहां शिक्षक सोते हुए नजर आ रहा है। धार